अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शेरू ऑटोज़। दोस्तों ये गाड़ी आई है हमारे पास, इसका पेट्रोल नहीं था आ रहा। हमने काक खोल के देखा, काक के अंदर से तेल नहीं था आ रहा। गाड़ी मिसिंग कर रही थी, थोड़ी देर चलती थी बंद हो जाती थी। अभी हम इसका काक चेंज करेंगे। जी दोस्तों, पेट्रोल का चेंज कर दिया हमने। अभी ये देखें तेल किस तरह आ रहा है। अभी गाड़ी मिसिंग नहीं करेगी, ना ही बंद होगी। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें।